मीरापुर थाना प्रभारी दिनेश चंद्र बघेल ने चलाया सायरन और हूटर की चेकिंग का अभियान। जनपद मुजफ्फरनगर के मीरापुर थाना प्रभारी दिनेश चंद्र बघेल ने वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अभिषेक सिंह के निर्देश पर अपने थाना क्षेत्र के मोंटी बाईपास पर पुलिस टीम के साथ सायरन और हूटर की चेकिंग का अभियान चलाया। इस चेकिंग अभियान में बाईपास मार्ग से आने वाले दोपहिया और चौपहिया वाहनों को रुकवाकर चेकिंग की गई और तेज आवाज करने वाले हॉर्न को उतरवाया तथा सभी वाहन चालकों को चेतावनी दी कि अगर किसी भी वाहन पर सायरन, हूटर या प्रेशर हॉर्न लगे पाए जाते हैं तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। रिपोर्ट मोहम्मद फरीद अंसारी, मीरापुर, मुजफ्फरनगर।